तो मेरा रास्ता सीधा है, खानापारा एकदम स्ट्रेट। 15-20 दिन लगेगा बोला था कि खर्चा बहुत ज़्यादा होने वाला है। आज पॉकेट पूरा खा देंगे। किसनाई तक, किसनाई में रुकेंगे। हेलो एंड वेलकम बैक टू द चैनल गाइस। गुड मॉर्निंग फ्रॉम गुवाहाटी। सो देख सकते हो मैं अभी गुवाहाटी में हूँ और अभी मैं उलूबरी रोड में हूँ। तो यहाँ से जाना है खानापारा। खानापारा में मैंने व्हील वगैरह ऑर्डर कर दिया था, इसका व्हील आ चुका है। तो जाएंगे, व्हील को इसमें लगवाएंगे और सीधा निकलेंगे घर के लिए आज ही। अभी टाइम हो रहा है 9:42 और देखते हैं वहाँ पे काम करवाने में कितना टाइम लगता है। काम वाम जल्दी से ख़त्म करके जितना जल्दी हो सके निकलना पड़ेगा यहाँ से। गर्मी बहुत है गुवाहाटी में, घुसा गया हूँ मैं एकदम। तो मेरा रास्ता सीधा है, खानापारा एकदम स्ट्रेट रास्ता है। निकलते हैं देर ना करते हुए। हेलो एंड वेलकम बैक टू चैनल गाइस। कैसे हैं आप सब। सो फाइनल डे है यहाँ का मेरा। आज घर वापस जाने वाला हूँ मैं। सो यहाँ पे मैं अभी आया था टीवीएस के सर्विस सेंटर में और बाइक का व्हील एक अवेलेबल है यहाँ पे। तो एक को आज चेंज करवा लेते हैं और दूसरा का लिए ऑर्डर करके चले जाएंगे। वो आने के बाद होगा चेंज। 15-20 दिन लगेगा बोला था कि ऑर्डर पहुँचने में। सो खर्चा बहुत ज़्यादा होने वाला है। आज पॉकेट पूरा खाली होने वाला है गाइस। आज पॉकेट खाली होने वाला है। अंदर में एक बाइक का काम चल रहा है, वो उसका ख़त्म होते ही मेरा शुरू होगा। सो इसका काम ख़त्म करते हैं जल्दी से। देखते हैं कितना बजे काम ख़त्म होता है। निकलना पड़ेगा, शाम होने से पहले घर पहुंच गया तो फिर अच्छा है। उधर में तुरा में रास्ता का भी रिपेयरिंग चल रहा है, तो वहाँ पे भी थोड़ा धीरे से जाना पड़ेगा। इतना तेज़ भी नहीं जा सकते उधर में। सो यहाँ से जितना जल्दी निकलेंगे उतना जल्दी घर पहुँच सकते हैं। देखते हैं कितना टाइम लगता है। तो ये मैकेनिक भी जा रहा है मेरा बाइक लाने के लिए। अभी काम स्टार्ट होने वाला है मेरे बाइक का, देख सकते हो यहाँ पे। बाइक यहाँ पे आ चुका है और काम शुरू होने वाला है अभी। जल्दी से जितना जल्दी काम खत्म होगा उतना जल्दी घर वापस जा सकता हूँ मैं। देखता हूँ कितना टाइम लगता है इसको ठीक होने में। इसमें थोड़ा वाइब्रेशन भी है, वो भी चेक करवाना है। 2000 years later. तो गाइस काम हो चुका है कंप्लीट और अलग चेंज हो चुका है आगे का। वहाँ से जल्दी से निकलते हैं, बारिश आने वाला है लगता है। देख के मौसम देख के तो शुरू करते हैं यहाँ से जर्नी को घर के लिए। लेके प्रभु का नाम बोलो, ओम नमः शिवाय। लेट्स गो गाइस, घर चलते हैं। मुझे नहीं रहना गुवाहाटी, बस हवा निकल गई। मुझे नहीं रहना गुवाहाटी। मुझे दोबारा गुवाहाटी आने का मन ही नहीं करेगा। यहाँ पे आने से काम कभी भी कंप्लीट ही नहीं होता है। ये नहीं होता है, वो नहीं होता है बोल के टाइम इतना चला जाता है, क्या करेगा। अभी बस यहाँ से ट्रैफिक से जल्दी से निकलना पड़ेगा। लगाओ भैया एक ग्लास।
चीयर्स गाइस, ठंडा होता है। तो गाइस यहाँ पे मैंने जूस पी लिया, ठंडा हो गया। अभी यहाँ से सीधा चलेंगे किसनाई तक, किसनाई में रुकेंगे, वहाँ पे थोड़ा देर खाना वाना खाने के लिए रुकेंगे, फिर चलेंगे वहाँ से घर के लिए। अब तो गाइस निकल रहा हूँ मैं झालुकबाड़ी से। फाइनली गुवाहाटी से निकल चुका हूँ गाइस घर के लिए। तो उम्मीद करते हैं कहीं पे बारिश से भीगना ना पड़े। अगर बारिश रास्ते में नहीं मिला तो अच्छा होगा, क्योंकि अभी 3 बज रहा है और पता नहीं बहुत दूर है, कम से कम 5 बज जाएगा जाते जाते। तो देखते हैं कितना टाइम लगता है और बारिश कहाँ पे मिलता है हमें। आसमान देख सकते हो पूरा अंधेरा है, बारिश होने वाला है, कहीं पे हो रहा होगा बारिश, कहीं ना कहीं पे बारिश हो रहा होगा। आसमान देख पता चल रहा है। पेट्रोल पंप कितना दूर है? पेट्रोल पंप बहुत दूर। हाँ 50 किलोमीटर तो नहीं होगा, कम होगा, ज़्यादा दूर नहीं है ना, रास्ता में ही है ना। और ब्लैक में मिलेगा 12 किलोमीटर हो जाएगा। 12 किलोमीटर तक तो चल जाएगा, मतलब 50 किलोमीटर का तेल है। वो भी रास्ते में नहीं, अंदर जाना पड़ेगा। अच्छा 12 किलोमीटर अंदर में जाना पड़ेगा। बाजार में है ना, वो दूर है। याद नहीं रहा, भूल गया था, फिर थोड़ा दूर आके देखा कि पेट्रोल कम है। ज़्यादा दूर तो नहीं है, पास में ही दिखा रहा है। कहीं पे पेट्रोल पंप है, कहाँ पे है आई डोंट नो मैन, वेयर इज इट पेट्रोल पंप। गैस स्टेशन कहाँ पे है? नहीं दिख रहा है तो
किसी से पूछना पड़ेगा गाइस। मेरे को पेट्रोल पंप नहीं दिख रहा है। हाँ वो सामने मिल गया। फाइनली फाउंड इट गाइस। मिल गया फाइनली मिल गया। रुको जरा, सब्र करो। मिल गया। यही तो चाहिए था। एहे रहा नहीं जाता, तड़प ही ऐसी है ना। शुरू कर दो भैया। तो गाइस फाइनली पेट्रोल पंप मिल गया। यहाँ पे देख सकते हो, बहुत ढूंढने के बाद करते हैं फ्यूल अप और निकलते हैं फिर से घर के लिए। मेरे पास सिर्फ 30 किलोमीटर का तेल था। हाँ हवा मला। किस नाम से चैनल है आपका? ML14 बॉन्ग राइडर। हाँ आप भी आ जाओगे नेक्स्ट वीडियो में। तो एक भाई मिल गया था JCB चलाता है भाई, और इनका भी एक चैनल है। इनमें के भाई भी JCB का वीडियो अपलोड कर सकता है। आप लोगों को अगर देखना है तो फिर मैं लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा, आप लोग देख सकते हो। आपका नाम क्या है भाई? HD JCB 001 है इनका यूट्यूब चैनल का नेम। तो आप लोग चाहो तो अगर JCB का वीडियो आप लोगों को अच्छा लगता है तो फिर सब्सक्राइब कर सकते हो इनके चैनल को भी। मतलब जरूर ठीक है, तो मिलेंगे फिर से, है ना। चलता हूँ अभी, रात हो जाएगा नहीं तो जाते जाते। चलो बाय। मैं भी कर दूँगा तुम्हारे चैनल सब्सक्राइब। हाँ ठीक है। तो गाइस एक लड़का मिल गया था जिसको कि मैंने दिखाया। वो भाई भी यूट्यूब में वीडियो बनाता है बोल रहा था। तो मैंने उसका यूट्यूब चेक किया तो पाया कि उसमें तो 1.2 के सब्सक्राइबर है उसका। भाई आजकल सभी के पास सब्सक्राइबर है, मेरा ही बहुत कम है। आप लोग जल्दी से सपोर्ट करो भाई, जल्दी से 1K बनवाओ मेरा भी, तब जाकर मज़ा आएगा वीडियो बनाने में। आपका पूरा तो क्या है, यहाँ से धूल उड़ रहा है, बहुत ज़्यादा धूल लगी है। तो भाई फाइनली पूरा पहुँच चुका हूँ। कैमरा का डेटा कलर जो है वो फिटिंग नहीं होता है, अच्छे से निकल जाता है, तो कभी कभी ऑफ हो जाता है कैमरा, पता नहीं चलता। पता नहीं कब से कैमरा ऑफ है, मुझे तो लगा था कि ऑन है। कोई बात नहीं, चलते हैं अभी मार्केट में जाकर कुछ खाएंगे और कुछ लेके जाएंगे घर के लिए। चलते हैं मार्केट, वो मार्केट में। ओह तो अभी टाइम हो रहा है 6 बजे। 6 बजे मैं पूरा पहुंच चुका हूं। 2 बजे निकला था तो लगा मुझे 4 घंटा, एग्जैक्ट 4 घंटा लगा। नहीं, मैं 2:30 बजे निकला था ना, तो 3.5 घंटा लगा एक्चुअली। 3.5 घंटा में मैं पहुंच चुका हूं पूरा। ऐसे ही किसी अच्छे से वीडियो में, नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए आप लोग देखते रहिए ML14 बॉन्ग राइडर, एंड देखते हुए आप लोग लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब कर दीजिए। थैंक्स फॉर वॉचिंग।